तो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं डिजिटेक ट्राइपॉड, जो कि है DTR 550LW। दोस्तों, बहुत ही कमाल का ये ट्राइपॉड लगा मुझे, तभी मैंने इसको अमेज़ोन से परचेज़ किया था। जब मैंने इसको ऑर्डर किया था तब इसका रेट चल रहा था 1475 रुपये। लेकिन दोस्तों, उसके कुछ ही दिनों के बाद मैंने जैसे ऑर्डर किया था उसके 1-2 दिन के बाद इसका रेट घट गया और जो कि हो गया था 999 रुपये का। दोस्तों, एक सेल आई जो कि 30 से लेकर 4 तारीख तक थी, और मैंने उस सेल में जो मैंने ट्राइपॉड ऑर्डर किया था मैंने उसको कैंसिल करके फिर से इसी को ऑर्डर कर दिया। यानी ट्राइपॉड सेम था लेकिन प्राइस जो है घट चुका था। तो दोस्तों, ये जो है मुझे 999 रुपये का मिला, और अभी जो इसका प्राइस रेट चल रहा है अमेज़ोन पर, मैंने आज ही चेक किया है, वो चल रहा है 1199 रुपये। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते तो यार इसको फटाफट से मैंने इस वीडियो के नीचे लिंक दे दिया, इसको यहाँ से परचेज़ कर लीजिएगा, क्योंकि ये कब तक सेल चलेगी इसका कोई पता नहीं है। तो दोस्तों, अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये ट्राइपॉड कैसा है। तो सबसे पहले दोस्तों, आप यहाँ पर देखेंगे कुछ फीचर्स दिए गए, यानी कुछ इसके बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैक्सिमम लोड जो है वो 5 kg तक आप रख सकते हैं। मैक्सिमम हाइट जो है वो है 1700 mm, 5.57 फीट। तो दोस्तों, ये सब आप पढ़ लेना। चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों, जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको एक कैरी बैग भी मिलता है, जो कि बहुत ही बेटर क्वालिटी का मुझे लग रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो है एक कैरी बैग दिया गया है, इसको आप कैरी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको ओपन करते हैं। ये ट्राइपॉड की क्वालिटी जो है मुझे बहुत ही गजब की लग रही है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको आपको उस कैमरे से आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, ट्राइपॉड के साइड में आप देखेंगे हैंडल भी दिया गया है, इसको पकड़ करके आप कहीं भी किसी भी तरीके से शूट कर सकते हैं। और ऊपर की साइड में आप यहाँ पर DSLR कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप अपना मोबाइल फ़ोन भी कनेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक अलग से क्लिप लेनी पड़ेगी। तो दोस्तों, आप इसको पकड़ कर किसी भी तरीके से इसको शूट कर सकते हैं, और ये हिलेगा डुलेगा नहीं। तो दोस्तों, चलिए इसको हम फटाफट से ओपन करके आपको दिखाते हैं कि हाइट में कितना बड़ा है ट्राइपॉड। Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. दोस्तों, अगर आप इस ट्राइपॉड को परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इसको वहां से परचेस कर सकते हैं, और अभी ये परचेस करने का बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि दोस्तों अभी इस पर सेल चल रही है, जो कि 1199 रुपये का मिल रहा है। इसके पहले जो ये 1475 रुपये का था, और हो सकता है इसके आने वाले समय में इसका रेट घट भी जाए। जब मैंने इसको ख़रीदा था तब ये 999 रुपये का चल रही थी सेल, तो दोस्तों हो सकता है इसका रेट घट भी जाए। तो दोस्तों, अगर आप इस ट्राइपॉड को परचेस करना चाहते हैं तो यार फटाफट से कर लीजिए, बहुत ही कमाल का है ट्राइपॉड। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।